الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إن شاء الله آج سے بإذن الله تعالى يعني سورة الواقعہ کی تفسیر کا آغاز ہوگا اور یوں یہ پہلی نشست ہے اور اس نشست میں ان شاء الله سورة الواقعہ سے متعلق کچھ یعنی ابتدائی باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا اس کے تعارف سے متعلق یہ نشست اور اس کے بعد کی جو دو نشستیں ابھی ہوں گی انشاءاللہ اس میں سورة الواقعہ سے متعلق ہی اس کی جو متعدد باتیں ہیں وہی باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی انشاءاللہ چوتھی نشست سے بإذن اللہ تعالی مستقل پہلی آیت کی تفسیر سے آغاز ہوگا اس نشست میں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے یعنی دو باتیں رکھوں گا مختصر طور پر سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس سورے کا نام جو ہے الواقعہ ہے اور یہ جو الواقعہ ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دیا گیا نام ہے یعنی آپ نے اس سورے کا نام اس سورے کو سورة الواقعہ آپ نے کہا ہے اس سلسلے میں متعدد احادیث ہیں انشاءاللہ اس سورے کی جو میں فضائل بتاؤں گا اس کے بعد والی نشست میں تو اس میں بھی ایک حدیث مبارکہ میں آپ کو سناؤں گا جس میں اس سورے کو اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم الواقعہ آپ نے اس نام سے ہی موسوم فرمایا ہے ایک حدیث مبارکہ فی الحال کے لیے میں آپ کو سناؤں کہ مسند احمد کی ایک حدیث مبارکہ ہے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اپنی سند سے لے کر آئے ہیں اور ایک معروف تابعی ہیں سماک بن حرب ابن اوس کتب سیدہ کی سبھی کتابوں میں آپ کی مرویات ہیں سوائے امام بخاری کی امام بخاری رحمہ اللہ نے معلقاً اس روایت کو لائے ان کی روایت کو لائے ہیں سماک بن حرب 123 ہجری سن وفات ہیں ان کا اوسط تابعین میں سے ہیں یہ کہتے ہیں کہ جابر ابن سمرہ رضی اللہ عنہ صحابی رسول انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نمازیں ہوا کرتی تھیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی الصلوات کنحو من صلاتکم التی تصلون الیوم کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازیں ویسے ہی ہوا کرتی تھیں جیسے آج آپ لوگ پڑھ رہے ہوں البتہ اتنی بات ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو نمازیں تھیں کہا کہ وہ تھوڑی ہلکی ہوتی تھیں یعنی آپ علی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نمازیں ہوا کرتی تھیں وہ آپ کی نمازوں سے تھوڑی ہلکی ہوتی تھی کان الصلاۃ اخف من صلاتکم اللہ کے رسول تھوڑی ہلکی نمازیں پڑھاتی تھیں ہلکی نمازیں پڑھاتے تھے تو کیا مراد ہے مطلب آج جو ہمارے پاس نمازیں ہیں اس سے تو طویل ہوتی تھی لیکن تابعین کے دور میں صحابہ کا جو اواخر کا جو دور ہے کیونکہ جابر ابن سمورہ کا انتقال ہوا 70 ہجری کے بعد انہوں نے اپنے اعتبار سے کہا لوگوں کو دیکھ کر کے جو تمہاری نمازیں تھیں تم بہت زیادہ طول دیتے ہو نمازوں میں اللہ کے رسول کی نمازیں اس سے ہلکی ہوتی تھیں آج کے اعتبار سے تو طویل ہوتی تھیں کہا کہ کان یقرأ فی الفجر الواقعہ ونحوها من الصور کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام یعنی فجر کی نماز میں سورۃ الواقعہ ان جیسی صورتیں پڑھا کرتے تھے اور تمہیں کہ اس سے بھی زیادہ طویل صورتیں پڑھتے ہو تو یہ مناسب ہے نہیں ہے گویا کہ لطیف اشارے میں آپ ایک پیغام دے رہے ہیں یہ مقصود ہے اس حدیث مبارکہ سے مجھے بتانا مقصود یہ ہے کہ اس سورے کو الواقعہ کہا گیا صحابی کی زبانی کہ اللہ کے رسول سورۃ الواقعہ پڑھا کرتے تھے انشاءاللہ میں رسول اللہ کی زبانی بھی اس سورے کا نام الواقعہ ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ آگے اس کے بعد والی نشست میں ایک بات یہ ہے اچھا یہ جو حدیث مبارکہ ہے یہ اس کے جو محقق مسند احمد کے صحیح لغیری کہا ہے یعنی قابل احتجاج روایت ہے اس سورے سے متعلق ایک بات آپ کے علم میں یہ بھی ہونی چاہیے جو ابن عاشور نے کہا ہے رحمہ اللہ التحریر و تنویر میں کہ کتب تفاسیر میں احادیث کی کتابوں میں کہیں بھی اس سورے کا یہ ایک ہی نام ہے الواقعہ فلا یعرف لہا اسم آخر اس سورے کا کوئی اور نام بھی ہے ایسا نہیں ایک ہی نام ہے بس سورۃ الواقعہ یہ ایک بات ابن عاشور نے بہت ہی
यानी ताकीदी तौर पर ये बात कही है। हाफिज़ इब्न कसीर रहमाहुल्लाह ने अपनी तफसीर में इस सूरे से मुतालिक एक बात आपने ये लिखा है कि इस सूरे को अलवाक़िया जो नाम आया है, इसमें क़यामत के से मुतालिक जो हवादिस हैं, क़यामत का जो वक़ू है, क़यामत का जो वाक़ होना है और क़यामत के वाक़ होने से मुतालिक जो दलाइल अल्लाह ने दिए हैं, तो इस सूरे का नाम अलवाक़िया इसलिए रखा गया है ये बताने के लिए कि क़यामत वाक़ होकर ही रहेगी। मतलब इसमें मतलब किसी तरह का कोई रैब नहीं, कोई शक नहीं, इसमें होकर रहेगी, होकर रहेगी। सूरतुल हाक़ा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फ़यौमा इज़िन वक़अतिल वाक़िया, जो क़यामत वाक़ होगी ये एक अटल चीज़ है, ये होकर ही रहेगी। तो क़यामत के मुतअद्दिद नामों में एक नाम है अलवाक़िया, ये बताने के लिए कि क़यामत वाक़ होकर के रहेगी। सुभान अल्लाह अज़ीम। बहरहाल इस सूरे में यानी 96 आयत हैं, 9 पर 6। ये जो सूरा है ये एक मक्की सूरा है। अहले इल्म का इजमा है इस बात पर, अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, इक्रिमा जो अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु अनुमा के मवाली में से हैं, हसन बिन इबन हसन अल बसरी, क़तादा इबन दियामा सदूसी, अली बिन अबी तलहा और मोहम्मद इबन शिहाब, मोहम्मद इबन मुस्लिम इबन अब्दुल्ला इबन उबैदुल्लाह पूरा नाम है उनका, इबन शिहाब अज़ुहरी और भी दीगर असहाब इल्म, मुक़ातिल इबन सुलेमान रज़ी अल्लाहु अन्हु अजमाइन, ये सब असहाब इल्म ने इस सूरे को कहा कि एक मक्की सूरत है। मौसूहत तफ़सीर अल माथूर में सभी अहले इल्म के अक़वाल जहाँ से लिए गए हैं उसके हवालजात भी हैं, जिसे इमाम बैहक़ी रहमतुल्लाह ने दलाइल नुबुव्वा में, हाफिज़ सियूती रहमतुल्लाह ने इब्न मरदवाही से अद-दुरुल मंथूर में उन्होंने नकल किया है, इब्न शिहाब अज़ुहरी रहमतुल्लाह का तो मुख्तसर रिसाला ही है तंजील के नाम से, अत-तंजील, और अब्दुल्ला इब्न दुरैस उनका भी मुस्तक़िल रिसाला है, अबू अब्दुल्ला दुरैस का मुस्तक़िल रिसाला है फ़ज़ाइलुल क़ुरान, तो अशामिला में मौजूद है, अत-तंजील भी मौजूद है इब्न शिहाब अज़ुहरी का जो रिसाला है। इन सब में इस सूरे को एक मक्की सूरत कहा गया है। अब देखेंगे कि क़ाज़ी इब्न अतिया रहमतुल्लाह ने अल मुहर्रर अल वजीज़ फ़ी तफ़सीर अल किताब अल अज़ीज़ में तो आपने यहाँ तक लिखा है कि हिया मक्कियतुन बि इजमाई मिम्मन युतद्दु बि क़ौल मिन अल मुफस्सिरीन, यानी तफसीर के बाब में जिन मुफस्सिरीन का कौल मुतबर है, लिया जाता है, उनकी ज़ुबानी तो ये सूरह मक्की है और इजमा है इस बात पर। आपने ये भी कहा है कि इस सूरे की चंद एक आयात हैं जिसके बारे में ये कहा गया है कि ये मदनिया है या ये कि सफ़र में नाजिल हुई है, हालत सफ़र में, लेकिन कहा कि ये मोतबर कौल नहीं है, ये साबित नहीं है, ऐसे आपने कहा है। मतलब ये कि ये इजमा है। अबू अब्दुल्ला अल-क़ुर्तुबी रहमतुल्लाह ने उनकी जो तफसीर है अल-जामे लिअहकाम अल-क़ुरान, उसमें आपने यही बात लिखी है कि मक्की सूरत है, लेकिन आपने एक ज़ाहिर बात ये लिखी है कि अब्दुल्ला बिन अब्बास और क़तादा इब्न दियामा अस-सदूसी इनके हवाले से आपने एक बात ये लिखी है कि इस सूरे की वो आयत करीमा व तजअलून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकज़्ज़िबून, कहा कि ये मदनी आयत है, ये तो इतनी बात आपने लिखी है, लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं है। दो बातें हमारे सामने आती हैं, एक बात ये कि जो है मतलब मदनी आयत हैं या ये कि किसी सफ़र में नाजिल हुई हैं। हाफिज़ इब्न अबी हातिम अर-राज़ी रहमतुल्लाह की जो तफसीर है तफसीर अल-क़ुरान अल-अज़ीम, तफसीर माथूर, तफसीर बिल-माथूर, बड़ी उम्दा तफसीर है, इसमें आपने यानी अबू हज़रा एक कुनियत है, लेकिन वो सहाबी नहीं है, सहाबा में अबू हज़रा नाम के कोई साहब नहीं है, इसलिए हम देखते हैं मारिफत सहाबा में अबू नुएम अल-इस्बहानी की, अलिसाबा फ़ी तमीज़ सहाबा में, हत्ता की कुतुब सित्ता के रिजाल में से जिन सहाबा का मतलब तस्करा मिलता है, उससे बढ़कर के अलिसाबा का जो मैंने हवाला दिया है उसमें अबू हज़रा नामी कुनियत यानी इस कुनियत की कोई सहाबी नहीं है अबू हज़रा, लेकिन अबू हातिम अर-राज़ी रहमतुल्लाह ने अबू हज़रा एक साहब हैं, उनकी कुनियत से मशहूर हैं, एक ताबिई भी हैं जो औसत ताबिईन के बाद शुमार होता है, उनका यानी चौथा तबका है, उनका नाम है यानी याकूब इब्न मुजाहिद, याकूब इब्न मुजाहिद हैं, लेकिन वो अबू हज़रा की कुनियत से मशहूर हैं अलकास, लेकिन उनका ये अगर कौल है तो फिर ये तो फिर इनक़िता है इसमें, मतलब ये तो मुअज़्ज़ल रिवायत है, वो तो औसत ताबिईन के बाद उनका जो है मतलब यानी शुमार होता है, और वो बराह रास्त कहते हैं कि जो है रसूलुल्लाह पर आयत करीमा किस वक्त नाजिल हुई। कई एक इल्लतें हैं इस रिवायत में। ये जो अबू हज़रा ये जो साहब हैं
ये कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तबूक के लिए निकले ना, तो पानी की किल्लत थी, गर्मी का ज़माना था, तो सहाबा ने अल्लाह के रसूल से एक तो पहले जाकर के पानी की तलाश की, पानी कहीं नहीं मिला। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर के कहा कि पानी कहीं नहीं है, तो आपने दुआ फरमाई, तो अल्लाह सुबहान व तआला ने बारिश नाजिल फरमाई। तो उसमें से सहाबा ने कहा कि ये सर तो अल्लाह सुबहान व तआला की तरफ से बहुत अजीम इनाम है, जो अल्लाह के रसूल की दुआ की कबूलियत के नतीजे में पानी मिला है। एक मुनाफिक था, उसने कहा कि नहीं, ये तो उस सितारे और उस सितारे की वजह से पानी नाजिल हुआ है, बारिश पड़ी है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि वह था जालून रिस्कुम अन्नकुम तुकद्दिबून। उस मुनासबत से ये आयत नाजिल हुई, गोया कि ये एक सफ़र था, तबुक का सफ़र। लेकिन ये रिवायत सही नहीं है। लेकिन एक हदीसी मुबारक आती है सही मुस्लिम में। सही मुस्लिम की रिवायत किस तरह से है कि सही मुस्लिम की किताबुल ईमान में एक ताबिई है जो औसत ताबिईन में उनका शुमार होता है, यानी सिमाक इब्नुल वलीद अबू जुमैल कुनिया से मशहूर हैं। उनका सने वफात तारीख़ में मशहूर नहीं है, तारीख़ी किताबों में। अलबत्ता ये जो है यानी कुतुबी सिता की सभी किताबों में आपके मरवी आते हैं, सिवाय सही बुखारी की। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने खल्क़ अफ़ालिल इबाद में इनकी रिवायत लाए हैं। ये कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन अब्बास ने कहा रज़ियल्लाहु अन्हुमा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफ़र में थे। वो सफ़र किस मुनासबत से है वो जो है मतलब उसकी तफसीलात नहीं है, लेकिन दीगर तुरुख से मालूम होता है कि ये फ़तेह मक्का के बाद का मामला है, हुनैन के मौके पर। और कुछ लोग अभी अभी इस्लाम कबूल किए थे, तो इस्लाम अभी रासिख नहीं हुआ था, तो उनसे जो बकाया थी उसका इजहार हो गया। वहाँ पर हुआ ये कि अल्लाह सुबहानहु तआला की तरफ से जो बारिश नाजिल हुई थी, उनमें से किसी ने कहा, अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्बह मिनन्नास शाकिर व मिनहुम काफिर। अब लोगों ने सुबह की है, कुछ लोग जो है शाकिर यानी मुवाहिद हालत तौहीद में सुबह की है, कुछ लोगों ने मतलब कुफरिया बातें कही हैं, इस हालत में उन्होंने सुबह की है। सूरत हाल ये थी कि रात में जो बारिश हुई थी, कुछ लोगों ने कहा कि हाँ ये रहमत मिन अल्लाह, ये तो अल्लाह की तरफ से रहमत है। किसी ने कहा कि नहीं, लक़द सदक़ मिन नौई कदा व कदा, ये तो मतलब सितारों की जो मतलब उसकी जो तासीर है उस वजह से बारिश हुई है। तो आप अलैहिस्सलाम ने उस मुनासिबत से कहा कि फ़ला उक़सिमु बिमवाक़िअन नुजूम, वहाँ से लेकर के वता जालून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकद्दिबून, ये आयतें आपने पढ़ी। तो ये एक मुनासबत से मुताल्लिक़ ये आयतें नाजिल हुई हैं, इसका शारी नज़ूल है करके हमको मालूम होता है। लेकिन इमाम नवावी रहमतुल्लाह ने इब्न सलाह रहमतुल्लाह के हवाले से लिखा है कि वता जालून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकद्दिबून, यही एक आयत करीमा थी जो उस मुनासबत से नाजिल हुई है। लेकिन वो पूरी सूरत या फला उक़सिमु बिमवाक़िअन नुजूम से लेकर के पूरी आयत ऐसा नहीं है। यह और बात है कि उस मुनासबत से आपने पूरी आयतें पढ़ दी आपने, लेकिन पूरी आयतें उस वक्त नाजिल हुई हों ऐसा नहीं है, ये बात हमें मालूम होती है। तो खुलासा कलाम ये है कि ये वता जालून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकद्दिबून, इस आयत से मुताल्लिक कुछ हमें आसार और अहादीस मिलती हैं जिनमें ये बात मालूम होती है कि ये यानी किस मुनासबत से नाजिल हुई हैं। एक सफ़र में थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किस सफ़र में थे, फ़तेह मक्का के बाद हुनैन से वापसी पर, या जो है तबूक से जाने से मुतालिक। तबूक से मुतालिक तो रिवायत दुरुस्त नहीं है, लेकिन वो एक आयत ही से मुतालिक बात है। इसीलिए अहले इल्म ने इस सूरज को बकिया जो आयत हैं, खुद इब्न अब्बास हैं, दीगर सहाबा हैं, ताबईन की तो बड़ी तादाद है, और अभी मैंने आपके सामने काज़ी इब्न अतिया के हवाले से कहा कि आपने तो इसको यानी इजमा कहा है अहले इल्म का कि ये एक मक्की सूरत है। बहरहाल यही राजे है, इसीलिए अहले इल्म ने इसको एक मक्की सूरत ही कहा है। बस वदा जालून रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकद्दिबून से मुतालिक कुछ आयात कुछ अहादीस मिलती हैं, उस मुनासबत से बिज़ात उस आयत को कहा है कि वो एक मदनी आयत है। वल्लाहु आलम। इंशाअल्लाह इस की बाद वाली नशिस्त में इसी सूरे से मुतालिक कुछ और बातें भी हैं, वो आपके सामने रखी जाएंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस नशिस्त को हमारे असातिज़ा वालिदैन और हमारे कुल मुआविनीन मुशाहिदीन और हमारे अहले खाना और हमारे लिए ज़ख़ीरे आखिरत बनाएं, हमारे हसनात में शुमार फरमाएं। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।